हेलो। इस वीडियो में अनबॉक्स करेंगे वायरलेस कीबोर्ड K270। तो वीडियो लास्ट तक देखना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना। ये लिखा है रिलायबल 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वायरलेस कनेक्टिविटी, 10 मीटर रेंज, 24 मंथ, 2 साल की बैटरी लाइफ, 8 हॉट की, सिंप्लीफाई एवरीडे एक्टिविटीज़ और बढ़िया कीबोर्ड है। आगे बताऊंगा। कंफर्टेबल है, स्मूथ है, टाइप किया था मैंने, बढ़िया है। ये सब है और ये वीडियो लास्ट तक देखना, पूरा सब डिटेल रिव्यू सब बताऊंगा, फीचर्स जो भी है। और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना वीडियो को और लाइक करना। ये सब फीचर्स सब देख लेना पॉज करके वीडियो। प्लग एंड प्ले, बस USB डाले और शुरू हो जाता, बस ड्राइवर इंस्टॉल करके अपने आप हो जाता। USB ड्राइवर अपने आप इंस्टॉल हो जाता, डिवाइस ड्राइवर, और रिकॉग्नाइज कर लेता, देख लेता है। ये सब है। और मेरे को ये 500 का पड़ा, 500 में मिला, मेरे को सस्ता मिला, डिस्काउंट चल रहा था। वैसे इसमें 1300 प्राइस लिखा है, 1300-1500 बॉक्स पे। ये सब फीचर्स है। वायरलेस इंक्रिप्शन, ये सब सॉफ्टवेयर बढ़िया चल रहा है। और क्या, दूर से भी कर सकते हैं, आंखें भी ख़राब नहीं होती, ये फ़ायदा है इसका। बैटरी लाइफ भी और सेल सादा ही चुना, वही एवररेडी का जो भी है बैटरी सेल आता है, जो पेन बैटरी सेल, पेन सेल। प्राइस देख लो, 1300 लिखा है इस पे। और बढ़िया स्मूथ है, बढ़िया है। ये सब है बॉक्स, पीछे से आगे से साइड से। अभी खोलते हैं बॉक्स। तो ये अपना कीबोर्ड वायरलेस कीबोर्ड है। मस्त है, स्मूथ है। मेरे लैपटॉप के कीपैड से भी बढ़िया है, बढ़िया स्मूथ है, फटाफट टाइपिंग हुई थी। और ये USB है, USB डिवाइस छोटा सा। तो इसको क्या बोलते, तो लैपटॉप के USB पोर्ट में डालना या कंप्यूटर के आपके। और ये सेल का ढक्कन है। और ये यूज़र मैनुअल वगैरह सब कैसे करते, क्या है, जो भी है। ये शायद वारंटी कार्ड भी होगा, ये सब है। लोकेशन, एड्रेस, फ़ोन नंबर, ये सब है। ये यूज़र मैनुअल है, कैसे होना, कुछ नहीं, बहुत सिंपल है, इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। देखना है फिर देख सकते हैं। इसको खोला, ये ऐसा ऐसा है, बहुत इजी है, इसमें कुछ इतना नहीं है, फिर भी देखना है, देख सकते हो। और विंडोज 7, 8, 10 में देख लेना। विंडोज 7 में तो चल गया था, 8 में भी चल जाएगा, 10 में देख लेना, चल जाएगा वैसे, तो देख लेना बस। ड्राइवर इंस्टॉल के तो चल ही जाएगा। शॉर्टकट बटन भी है, जैसे पावर ऑफ बटन, सीधा बटन दबा बंद हो जाता। कैलकुलेटर सीधा, वो सैमसंग के लैपटॉप में नहीं है, उसके कीपैड में। और स्मूथ है, मस्त है, चढ़ फटाफट चल जाता है। ये यूज़र मैनुअल है। ये लैपटॉप खोले, ये 1 2 3 जो भी स्टेप है। और ये USB डिवाइस है, जो मैं बोला था, छोटा सा लॉजिटेक का, देख लो ऐसा दिखता है। मैं वही बोला कैसे काम करता था वायरलेस कीबोर्ड।
तो ये ऐसे काम करता है, अभी मैं बता दूंगा। यहाँ से ऑन हो जाता है, ऑफ हो जाता है, यहाँ से ऑन हो जाता है। बैटरी डालना पड़ता है 2 पेंसिल बैटरी, एवर रेडी की डाल लेना, जो भी एवर रेडी की बैटरी डाल लेना। ये जो मैं बोला ये 2 डाल लेना बैटरी, फिर शुरू हो जाएगा। वर्किंग बैटरी रिमोट से या जो भी है, या दूसरी कंपनी की जो भी है चल जाएगी। ये ऐसा सब इंस्ट्रक्शंस लिखा है जो भी है। और ये USB या ब्लूटूथ डिवाइस, और इसको कनेक्ट कर लिया, वो ऑप्शन आ जाएगा USB ड्राइवर का, जो भी है कनेक्ट हो जाएगा। इंस्टॉल हो गया तो फिर यहाँ से ऑन कर देना। कैप्स लॉक दबाए सब चलता है, कैप्स लॉक, नम लॉक, स्क्रॉल लॉक, जो भी है सब चल रहा है। ऑब्वियसली सेल डाले तो चलेगा, तो चल रहा है ये। देख सकते हो ये लैपटॉप है, इसकी अनबॉक्सिंग की है, ये वीडियो मिल जाएगा चैनल पे। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा मैंने जैसे बोला, क्या बोलते दूर से काम कर सकते हैं अपना, नहीं तो अपनी आँख ख़राब हो जाती है, मोबाइल खेले जो भी है। लेकिन अभी ये है लैपटॉप, तो इससे दूर से काम कर सकते हैं, लैपटॉप को दूर फिर खेल सकते हैं। और माउस तो लगा ही है लैपटॉप में, तो माउस लगा है लैपटॉप में, बस फिर दूर से खेल सकते हैं, जो भी काम करना है कर सकते हैं। फिर आंखें भी ख़राब नहीं है, ज़्यादा टाइम तक कर सकते हैं, क्योंकि लैपटॉप दूर रखा है। तो बस मैं जो भी टाइप कर रहा हूँ अपने आप टाइप होते जा रहा हूँ, फास्ट टाइप हो रहा है, और स्मूथ टाइपिंग है सब, जो भी खोले फास्ट टाइपिंग हो रहा है सब, जो भी है स्मूथ कीबोर्ड है, बढ़िया चल रहा है, परफेक्ट, एक नंबर, बढ़िया चल रहा। देख सकते हो कितना फास्ट टाइप होता है, नहीं तो लैपटॉप की कीपैड पे इस पर टाइप किया तो स्लो होता टाइप, इस पर फास्ट टाइप होता। प्रतीक खंडेलवाल सब्सक्राइब, तो सब्सक्राइब कर देना यार, और अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा, फटाफट लाऊंगा जो हेल्पफुल, जो मदद करे, हेल्पफुल वीडियो हो। हेलो, तो क्या मैं बोल रहा था, क्या बोलते जब तुम्हारा काम हो जाए लैपटॉप की वायरलेस कीबोर्ड का ऑफ करना है, तो क्या बोलते USB निकाल देना या इजेक्ट कर लेना, और बाद में क्या बोलते तो निकाल के क्या बोलते इसको भी ऑफ कर देना। ये ऑफ कर देना बटन को, वायरलेस कीबोर्ड को, तो बस उसको साइड में रख देना। तो बस बढ़िया एक्सपीरियंस था, बढ़िया लैपटॉप कीबोर्ड है। तो बस ये वीडियो में इतना ही। थैंक यू एंड लव यू ऑल, बाय।